أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه اللادون الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي مدنی العربی القرشی الحاشمی الابتہی التہامی السید البہی السراج المزی والکوکب الدری صاحب وقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ بالقاسم محمد ثم الصلاة والسلام على السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغضنفر قاسم توبا والسقر فاتح بدر وحنین وخیبر قاتل مرحب وانتر ساقی کوثر غالب کل غالب مطلوب کل طالب ولا اہل بیت الطیبین الطاہرین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ فی کتاب المبین وہو اصدق الصادقین بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونہر انا شانیک هو الابتر صلوات پڑھیں خاندان زہرا پر ایک اور بلند ترین صلوات پڑھیں برادران عزیز معزز سامعین کرام عزت دار گھرانوں سے تعلق رکھتا ہوا یہ شریف مجمع ماشاءاللہ علماء خطبہ شہر شیراز ہند کی معتبر سماعتیں میرے سامنے تشریف فرما ہیں. ایک بات کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ میں کوئی بہت بڑا خطیب یا ذاکر نہیں ہوں، ایک طالب علم ہوں. اپنے اعتبار سے مکمل کوشش کروں گا. اگر آپ کے معیار سماعت کے اعتبار سے نہ پڑھ سکا تو معذرت چاہتا ہوں. بہرحال ویسے بھی قبلہ میں شیراز ہند جونپور میں کبھی بیرونی خطیب کی حیثیت سے مجلس نہیں پڑھتا ہوں. اس کے پیچھے کئی وجہیں ہیں. میں نے یہاں پر تعلیم حاصل کی ہے، وقت گزارا ہے، اور جو سب سے خاص وجہ ہے یہ ہے کہ میں رہنے والا ہوں مچھلی گاؤں کا، اور یہ ہے شیراز ہند جونپور. انٹرنیٹ کا دور ہے، جب آپ سرچ کریں گے تو مچھلی گاؤں اور جونپور میں تقریباً 72 کلومیٹر کا فرق ہے. سمجھیے کہ یہ ایک ہی جگہ کے رہنے والے ہیں، اس لیے کہ جہاں 72 ہوتے ہیں وہاں فرق نہیں ہوتا. سلوات پڑھیں باؤں. سرکار، بہرحال جو اس وقت میری مجلس کا موضوع ہے وہی مجمع کا بھی موضوع ہے، وہی مجلس کا بھی آئیے تشریف صلوات پڑھیں. میرے لیے زیادہ مشکل نہیں ہوگی، اس لیے کہ جو میرا موضوع ہے وہی آپ کا بھی موضوع ہے. قبلہ مسلسل سے روزہ مجالس فاطمیہ کی تیسرے دن کی پہلی مجلس خطاب کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. آپ مسلسل علماء خطبہ سے شہزادی کی حیات طیبہ پر بصیرت افروز تقاریر سماعت فرما رہے ہیں. بہرحال میں کیا، میری مجال کیا، میری اوقات کیا کہ میں شان سیدہ بتا سکوں، اس لیے کہ میری زبان ادنا ہے، جس کا ذکر ہے وہ علیا ہے.
सरकार मेरी कोशिश रहेगी कि मेरी जबान से निकलने वाला एक एक लफ्ज नालायने सैयदा से उड़ती हुई गर्द से तयम्मुम करे। आपकी समातों पर भरोसा रखते हुए सर्दी का एहसास न कीजिएगा, इसलिए कि मोहब्बत अली की ठंडक दिलों में होनी चाहिए, जबान ठंडी नहीं होनी चाहिए। शाने सैयदा क्या है, शाने सैयदा क्या है, शिराज़ हिंद बेदार है, मैं करीब होने जा रहा हूँ, किबला सिराज मेहदी क्या बतला सकता है। इसलिए कि जब अल्लाह और रसूल बोलते हैं तब पता चलता है कि फातिमा कौन है। किबला चीदा चीदा अल्फाज इस्तेमाल करने की कोशिश करूंगा, चीदा चीदा अल्फाज लफ्जों की कदर कीजिएगा। मैं क्या बता सकता हूँ, मेरी मजाल क्या, मेरी औकात क्या कि मैं शाने सैयदा बता सकूँ। इसलिए कि जिसकी चादर यहूदी को मुसलमान बना दे उसे फातिमा कहते हैं। किबला मेरी मजाल क्या, मेरी औकात क्या, माशाल्लाह आप उम्मीद से ज़्यादा बेदार हैं, मेरी मंजिलें आसान हो जाएंगी। मेरी मजाल ये कि मैं शाने सैयदा क्या बता सकूं। मैं नहीं जानता कि शिराज़ हिंद बुलंद आवाज़ पसंद करता है या बुलंद जुमला पसंद करता है। याद रखिएगा, जिसका दरवाज़ा सहने तौहीद में खुलता हो उसे फातिमा कहते हैं। नहीं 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 नहीं, जिसका दरवाज़ा सहने तौहीद में खुलता हो उसे फातिमा कहते। पीछे वाले जुमला पहुंच जाए तो हाथों को उठा दीजिएगा, मैं समझूंगा मेरा जुमला आप तक पहुंच रहा है। जिसका दरवाज़ा सहने तौहीद में खुलता हो उसे फातिमा कहते हैं। याद रखिएगा, खुदा को ऐसा तौहीदी नहीं चाहिए जो मोहब्बत खुदा की आड़ में खुदा की न मानता हो। खुदा को ऐसा तौहीदी नहीं चाहिए जो मोहब्बत खुदा की आड़ में खुदा की न मानता हो। नबी को ऐसा उम्मती नहीं चाहिए जो मोहब्बत नबी की आड़ में फातिमा को न मानता। माशाल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। आप ऐसे ही बेदार रहे तो मेरी मंजिलें आसान हो जाएगी। सरकार शहजादी की उम्र कितनी है, फकत 18 साल। सरकार फकत 18 साल, मगर कमाल है 1400 साल के बाद भी तशरी हयात फातिमा ना हो सकी। मैंने जिस सूरे को सरनामे सुखन करार दिया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ले लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिया का हुवल अब्तर, शायद इस मजमे में कोई बदनसीब शिया हो जिसे ये सूरा ना याद हो। सूरे कौसर का सबसे छोटा सूरा है, सूरे कौसर कुरान मजीद का। अल्लाह ने क्या कहा, इन्ना आतैना कल कौसर, ए मेरे हबीब, ए मेरे ताहा, ए मेरे यासीन, ए मेरे मुजम्मिल, ए मेरे मुदस्सिर, हमने आपको अता किया कौसर। कौसर से मुराद शहजादी की जात। सब जानते हैं जी, सब जानते हैं, मगर जानना और बात है, मानना और बात है। ए मेरे हबीब, हमने आपको अता किया कौसर। ए मेरे हबीब, हमने आपको अता किया कसरत नस। ए मेरे हबीब, तुम्हारा दुश्मन अवतर है, तुम्हारा दुश्मन बे औलाद है। सूरह कौसर के मिजाज से ये लगता है कि अल्लाह ने सूरह कौसर में मुनाफिकी ने पैगंबर पर हमला कर दिया। किबला सबसे छोटा सूरा है, लफ्ज कितने हैं, नौ। इन्ना आतैना का अल कौसर फसल ले रब्बे का वनहर,
इन्ना शानिया का हुल अबतर। अब यहाँ पर बहस की है कि हुल अबतर में हुआ को शामिल किया जाएगा या नहीं। अगर आप शामिल कर ले तो 10 लफ्ज और ना 9 लफ्ज। 9 लफ्जों पर मुश्तमिल कुरान मजीद का ये सबसे छोटा सूरा है सूरह कौसर। मगर याद रखिएगा सिर्फ लफ्जों के एतबार से आयात के एतबार से यह कुरान मजीद का छोटा सूरा है, मगर फसाहत के एतबार से बलागत के एतबार से यह बहुत बड़ा सूरा है। इसलिए कि सूरह कौसर वही सूरा है जिसको सबे मुअल्लकात के मुकाबले में लटकाया गया तो फातह बन गया। सूरह कौसर वही सूरा है जो मुवाहिला में फातिमा बनकर आया। आप अब तक न बोलते तो सिराज मेहदी को अफसोस न होता, अब न बोलेंगे तो सदमा हो जाएगा। सूरह कौसर कौन सा सूरा है किबला? अगर सूरह कौसर को फैला दिया जाए तो कुरान बन जाता है, समेट दिया जाए तो बिस्मिल्लाह बन जाता है, मुजस्मा बना दिया जाए तो फातिमा। किबला देखिए आवाज गिरफ्तार है, मुसलसल मजालिसों का सिलसिला जारी है, उसके बावजूद अपने एतबार से मुकम्मल कोशिश करूंगा। जितना मैं अकेले बोल दूंगा आप सब मिलकर बोल देंगे तो दाद मुकम्मल हो जाएगी। परवरदिगार ने कहा इन्ना आतैना कल कौसर। ए मेरे हबीब, ए मेरे ताहा, हमने आपको अता किया कौसर। अच्छा, परवरदिगार ने कुरान मजीद में बास मकामात पर अपने लिए लफ्ज मैं का इस्तेमाल किया है और बास मकामात पर लफ्ज हम का। अल्लाह ने बास मकामात पर मैं कहकर गुफ्तगू की है, बास मकामात पर हम। जैसे परवरदिगार ने कहा इन्नी जाइलुन फिल अर्ज खलीफा, मैं रूबे जमीन पर है, हम नहीं मैं। परवरदिगार ने कहा इन्नी आलमो माला तालमून, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। परवरदिगार ने कहा इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को शबे कद्र में नाजिल किया। परवरदिगार ने कहा इन्ना नहनो नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हम ही इस कुरान को नाजिल करने वाले हैं, हम ही इस कुरान की हिफाजत करने वाले हैं। परवरदिगार ने कहा इन्ना खलकनल इंसान, हमने इंसान को खलक किया। परवरदिगार ने कहा इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको अता किया अल कौसर। किबला ये अलग बहस है, अलग चैप्टर है, इस पर जाना नहीं है कि अल्लाह ने कहा मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, कहा हम का लफ्ज़, मुझे जाना कहीं और है। ए परवरदिगार, हमने आपको अता किया। अच्छा, यहां पर भी एक बहस है, अता किया या एता किया। अता और एता में क्या फर्क है, ये भी फिर इंशाल्लाह कभी से, मुझे जाना कहीं और है। शहजादी की अजमत क्या है? नबी अल्लाह ने कहा फातिमा तो उम्मो अबीहा, फातिमा अपने बाप की माँ है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो उम के माने फकत माँ के नहीं है, उम के और भी माना है। उम यानी आस, उम यानी मरकज, उम यानी असास, उम यानी बुनियाद, उम यानी मरकज। और ये कानून है कुल्लो शैइन यरजो इलास रही, हर शय अपने मरकज की तरफ पलटती है। यही वजह है जब बच्चा दुनिया में परेशान होता है तो बाप को तलाश नहीं करता। कि माँ को तलाश करता है, माँ की तरफ पलटता है। अब आप समझे, नबी अल्लाह ने यू ही नहीं कहा, जब बदन में ज़ौफ महसूस किया तो अल-फातिमा तो मुआविया। सलवात पढ़े तो किबला
शहजादी की अजमत क्या है, मैं क्या, मेरी औकात क्या, मैं क्या, मेरा अंदाज क्या, मैं क्या, मेरे खिताबत क्या, मैं क्या, मेरा सिलसिला क्या, मैं क्या, मेरी जाकरी क्या, मैं क्या, मेरी औकात क्या, मैं क्या, मेरी मजाल क्या कि मैं शान सैयदा बता सकूँ। अगर शहजादी की अजमत क्या है कि बला आयतुल्लाहिल उज़्मा रहबर इनकलाब खुमैनी साहब ने शहजादी के विलादत के मौके पर तकरीर करते हुए बड़ा खूबसूरत जुमला कहा। जुमला मेरा नहीं है, दाद खुमैनी साहब की रूह को दीजिएगा। कौन खुमैनी साहब? सब जानते हैं, जो काम अमेरिका के तोप के गोले न कर सके वो काम खुमैनी साहब की तस्वीर के दानों ने कर दिया। खुमैनी साहब ने चुमला रायगा नजा सरकार खुमैनी साहब का है। खुमैनी साहब ने कहा कि शहजादी के सिलसिले से मासूमीन से जितनी भी हदीसें वारिद हुई है वो हमारे फहम के मुताबिक है, शहजादी की फजीलत के मुताबिक नहीं है। शिराज हिंद में खुमैनी साहब ने कहा जितनी भी हदीस ना उतरी है शहजादी के सिलसिले से मासूमीन हमारे फहम के मुताबिक है, शहजादी की फजीलत के मुताबिक नहीं। सरकार हमको तो उतना ही बतलाया गया है जितना हम समझ सकते हैं। अच्छा कुछ लोग आते हैं कहते हैं मौलाना आप लोग तो मिंबर पर आने के बाद शहजादी की फजाइल को बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं, सरकार आप तो बीबी की अजमत को हद से ज्यादा बढ़ा देते हैं। हमने कहा केवल माफ करना, हद से ज्यादा उसे बढ़ाया जाता है जिसकी हद मालूम हो। खुमैनी साहब ने कहा हमको उतना ही बतलाया गया है शहजादी की अजमत क्या है वो अल्लाह जाने अल्लाह के रसूल जाने। ये अलग बात है कि नबी अल्लाह ने अपनी बेटी को जितने भी अलकाबात दिए मुसलमानों ने उसे छीन छीन कर अपनी पसंदीदा ख्वातीन की तरह मुंतकिल कर दिया। बला शहजादी की अजमत क्या? देखिए नहीं पीछे वाले अभी भी देखिए हैरत की निगाहों से देख रहे हैं कि बला मजलिस में आया कीजिए तो मजलिस में बैठना भी इबादत है, मजलिस में बोलना भी इबादत है, ताकि आपकी जबान की इबादत हो जाओ। जुमले से हटता हूँ थोड़ी देर के लिए मौजूद है। पूछने वाले ने जनाब सलमान से पूछ लिया, ए सलमान मोहम्मदी इंसान को कितना बोलना चाहिए, इंसान को कितना कलाम करना चाहिए? जनाब सलमान ने कहा बेहतर तो यह है कि इंसान कम बोले मगर जब जिक्र अली के घर का जाए जब तक जबान न कट जाए बोलता रहे। मिलजुल के सलवात पढ़े इंसान कम बोले मगर जब जिक्र
अली के घर का आ जाए जब तक जबान न कटे बोलते रहिएगा। सरकार पूछने वाले ने सवाल कर लिया, सुनिए किबला ए सलमान ए मोहम्मदी, तुम तो शिराज के रहने वाले थे, तुम्हारे अपने गुलाम थे, तुम्हारे अपने नौकर थे, तुम्हारा अपना खानदान था, तुम्हारा अपना कबीला था, तुम्हारी अपनी जमीन थी, तुम्हारे अपने घर वाले थे, वहां सब कुछ छोड़ कर दरवाजे जहरा पर क्यों पड़े रहते हो? अगर पूरा जौनपुर मिलकर भी दाद दे दिया तो जुमले का हक अदा नहीं होगा। पूछने वाले ने कहा सलमान, तुम तो शिराज के रहने वाले थे, तुम्हारे अपने गुलाम थे, तुम्हारे अपने नौकर थे, वहां सब कुछ छोड़ कर दरवाजे जहरा पर क्यों पड़े रहते हो? जनाबे सलमान ने कहा सुनो, पहले जहां मैं रहता था वहां लोग सितारों को सजदा करते थे, अब जहां रहता हूं यहां सितारा। किबला पहले जहां रहता था लोग सितारों को सजदा करते थे, यहां पर तो सितारा सजदा करता है। मवद्दत का हक अमल से साबित किया कैसे जाता है? तो दरवाजे जहरा पर बैठे हुए सलमान को देख लेना। जनाबे सलमान ने कहा इनका जिक्र इबादत है। अच्छा, नबी अल्लाह ने तो साफ साफ लफ्जों में कह दिया है, आपने बारहा सुना होगा, एक नए रुख से पढ़ देता हूं। नबी अल्लाह ने क्या कहा? अन नजरो इला वजह अली ने बादा, अली के चेहरे की तरफ देखना। नबी अल्लाह ने एक जगह एक लफ्ज की कमी के साथ ये हदीस आई है, अन नजरो इला अली ने बादा, अली को देखना इबादत। नबी अल्लाह ने कहा जिक्रो अली ने बादा, अली का जिक्र। नबी अल्लाह ने कहा हुब्बो अली ने बादा, अली की मोहब्बत। मोमनी ने शहरे शिराज है, आपने कभी गौर किया कि नबी अल्लाह ने इतने तरीकों से क्यों कहा? अरे नबी अल्लाह, जब आपने कह दिया था अली की मोहब्बत इबादत है तो कहने की क्या जरूरत थी कि अली के चेहरे की भी तरफ देखना इबादत है? वजह क्या थी? किबला जब नबी अल्लाह ने कहा नजरो इला अली ने बादा, अली के चेहरे को देखना इबादत, अब अगर कोई दौड़ा दौड़ा नबी अल्लाह के करीब आता और कहने लगता है नबी अल्लाह हम तो अंधे हैं, अरे अल्लाह, अगर जौनपुर में जुमलों का इस्तकबाल हुआ तो कहा होगा, कहने लगा हे नबी अल्लाह हम नाबीना है, आपने काली के चेहरे को देखना इबादत, हमें दिखाई नहीं देता। नबी अल्लाह ने कहा देख नहीं सकते तो जिक्रो अली ने बादा। जिक्रो अली ने बादा, जब नबी अल्लाह ने कहा जिक्रो अली ने बादा, अली का जिक्र इबादत है, अब अगर कोई दौड़ा दौड़ा नबी अल्लाह के करीब आता और कहने लगता है नबी अल्लाह हम तो गूंगे हैं, ऐ नबी अल्लाह हमारे पास जबान नहीं है, आपने कहा अली का जिक्र इबादत है, नबी अल्लाह ने कहा बोल नहीं सकते तो हुब्बो अली ने बादा। नबी अल्लाह ने कहा देखो अगर कोई 1400 साल के बाद भी बहाना करके अली की मोहब्बत से बचना चाहे तो बच नहीं सकता, बच नहीं सकता। किबला गुफ्तगू अपने टर्निंग पॉइंट पर है, अगर आप स्लीप कर गए तो बात उजलत हो जाएगी। नबी अल्लाह ने क्या कहा सुनिए मेरे नौजवानों, नबी अल्लाह जानते थे कि 1400 साल के बाद कोई भी कह सकता है ए नबी अल्लाह, या उस वक्त कह सकता था ए नबी अल्लाह हमारे पास आंख नहीं है, दिखाई नहीं देता, नबी अल्लाह जबान नहीं है, जिक्र नहीं कर सकते, नबी अल्लाह कान नहीं है, सुनाई नहीं देता। तो नबी अल्लाह ने कहा हुब्बो अली ने बादा, अली
तारीख मोहब्बत इबादत है, मोहब्बत दिल से होती है। अब कौन कहेगा मेरे पास दिल नहीं है। एक और सलाम। हैदरी तो लो। तो किबला तकरीर कहाँ से घूमी थी कि खुमैनी साहब ने कहा, तकरीर कहाँ से रुख चेंज हुआ था? खुमैनी साहब ने कहा कि हमको उतना ही बतलाया गया है जितना हम समझ सकते हैं, इसलिए कि शहजादी की अजमत क्या है वो अल्लाह जाने, अल्लाह के रसूल जाने। जाहिर सी बात है, जो अब तक नाम फातिमा को ना समझ पाया हो, जाते फातिमा को क्या समझ पाएगा। शहजादी की अजमत क्या है कि बोला रसूल अल्लाह से पूछिए, एक दिन इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैठ कर गुफ्तगू कर रहे थे बाबा की शुजात पर कि बाबा कितने बड़े बहादुर हैं, बाबा का वार, बाबा की तलवार, बाबा की जुल्फिकार। इतने में इमाम हुसैन ने कहा, भैया हसन, हम हमेशा बाप की शुजात पर गुफ्तगू करते हैं, हमने कभी माँ की शुजात पर गुफ्तगू नहीं की, आज हम माँ की शुजात पर गुफ्तगू करते हैं। दोनों शहजादे उठे, रसूल अल्लाह के करीब आए, ए नाना, हमें बतला दीजिए कि माँ की शुजात क्या है। रसूल अल्लाह ने दोनों शहजादों को गोद में बिठाया, हाथों का बोसा लेकर कहे, शहजादों, अगर तुम्हारी माँ की शुजात ना होती तो मैं मोहम्मद हार जाता, दुश्मन जीत जाता। एक सलावत पढ़े। अगर तुम्हारी माँ की अजमत ना होती तो मैं अबतर रह जाता। किबला शहजादी की अजमत क्या है? रसूल अल्लाह ने कहा है कि मर्दों के लिए जायज़ नहीं है कि वो औरतों के लिबास का इस्तेमाल करें, मत औरत के लिबास का इस्तेमाल ना करें। पूछने वाले मौलाए कायनात के करीब आए, पूछने लगे, ए मेरे मौला, ए मेरे आका, ए मौलाए गदीर, ए जनाबे अमीर, ए मुर्दे को जिंदा करने वाले, ए जिंदे को मुर्दा करने वाले, ए शुजात के धनी, ए मेरे मौला, रसूल अल्लाह ने कहा है मर्द औरत के लिबास को इस्तेमाल न करे, अगर हमने इस्तेमाल कर लिया तो नतीजा क्या होगा? मौलाए कायनात ने कहा, बुज़दिल हो जाओगे। अली ने कहा, मैं किबला कहीं ले जाना चाहता हूं। अली ने कहा, बुज़दिल हो जाओगे। रसूल अल्लाह ने कहा, मर्द औरत के लिबास को इस्तेमाल न करे। अगर मजालिस फातिमिया में इस जुमले को आपने महसूस न किया तो बाद में नहीं कर सकते। रसूल अल्लाह ने कहा, मर्द औरत के लिबास को इस्तेमाल न करे। अली ने कहा, अगर इस्तेमाल करोगे तो बुज़दिल हो जाओगे। ये कौन है? ये है शरीयत साफ, ये है दीन साथ, ये है शरीयत बनाने वाले। अब यहीं से अजमत जनाबे सैयदा समझ लीजिए। शरीयत बनाने वालों ने कहा, मर्द औरत के लिबास को इस्तेमाल न करे, और ये फातिमा की चादर के नीचे आए। सलवात पढ़िए। एक और सलवात पढ़े।
बंजतन पाक का नूरानी काफिला चादर के नीचे है। एक जुमला आहिस्ता से कहूँ, जोर से सुन लीजिएगा। पता चला कुल्लुना मोहम्मद में फातिमा वो मोहम्मद है जो सारे मोहम्मदों को पनाह दे दे। किबला शहजादी के चादर के नीचे है। पंजतने पाक मेरी माए बहने मजलिस में आई हुई हैं, तो मजलिस से पैगाम लेकर जाना, इस बात को गौर से सुनना। शहजादी की चादर के नीचे है पंजतने पाक, यानी पता चला मेरी माए बहने तुम्हारी चादर कम से कम इतनी लंबी चौड़ी हो कि घर के पांच लोग बैठ जाए तो सबको उठा सके। ये पैगाम थे सलवात बने। किबला शहजादी की अजमत क्या है, सिराज मेहदी क्या बतला सकता है, रसूल अल्लाह से पूछिए। रसूल अल्लाह ने कहा हाज़ही हदीयतो रब्बी, ये मोहम्मद पर मोहम्मद के रब का इनाम है। शहजादी की अजमत क्या है, रसूल अल्लाह ने कहा हे अरहानती, मैं मोहम्मद फूल हूं तो फातिमा मेरी खुशबू है। अरे लिल्ला लिल्ला, थोड़ा सा बेदार होकर सुनिए। हे अरहानती, मैं मोहम्मद फूल हूं तो फातिमा मेरी। सरकार मुझे नहीं पता कि फूल और खुशबू में क्या ताल्लुक होता है। साइंस तरक्की करती रहे और बतलाती रहे कि फूल और खुशबू में क्या ताल्लुक है, मुझे तो बस इतना पता है हर फूल की कीमत उसकी खुशबू में कैद होती है। हर फूल की कीमत खुशबू में कैद होती। किबला फूल तब तक कीमती होता है जब तक खुशबू बाकी हो। अरे बड़े खामोशी से सुन रहे हैं, आपके खामोशियों पर मैं कुर्बान जाऊं। किबला फूल तब तक कीमती होता है जब तक खुशबू बाकी हो। अगर खुशबू जुदा हो गई तो फूल मर जाता है, अगर खुशबू बाकी है तो फूल जिंदा। रसूल अल्लाह ने कहा हे रेहानती, मैं मोहम्मद फूल हूं तो फातिमा मेरी खुशबू है। यही वजह है जिनका ताल्लुक फातिमा से टूट गया उनका रसूल मुर्दा हो गया। एक सलावत पढ़े। जिनका ताल्लुक फातिमा से टूट गया उनका रसूल मुर्दा हो गया। कि बला याद रखिएगा, खुशबूदार का मुकाबला खुशबूदार से किया जाता है, बदबूदार का मुकाबला। अगर शिराज़ हिंद जौनपुर में ये जुमले न सुने गए तो कसम खुदा के पूरे हिंदुस्तान में इन जुमलों का इस्तकबाल नहीं हो सकता। खुशबूदार का मुकाबला खुशबूदार से होता है। याद रखना, मच्छर गंदे पानी में पैदा होता है। अरे लिल्ला लिल्ला, थोड़ा बेदार। मच्छर गंदे पानी में पैदा होता है। शहद की मक्खी खुशबुओं में जिंदा रहती है। अगर मच्छर को खुशबू में बंद कर दो तो मर जाएगा। अरे अगर मच्छर को खुशबू में बंद कर दो मर जाएगा। शहद की मक्खी को बदबू में बंद कर दो तो मर जाएगी। यानी पता चला शहद की मक्खी को बदबू बर्दाश्त नहीं, मच्छरों को खुशबू बर्दाश्त नहीं होती। यही वजह है जिनका शजरा बदबूदार होता है उन्हें जिक्रे फातिमा पड़ता।
अरे किबला मुकाबला जब भी होगा तो बराबर का होगा, मुआजना कीजिए आप मगर बराबर से कीजिए। देखिए शायर मौलाना रज़ी बिस्मानी साहब माशाल्लाह बहुत ही उम्दा शायर हैं, शायरी में सलासत फसाहत लताफत फाई जाती है। सरकार शायर डॉक्टर फलसफी अल्लामा इकबाल ने जनाब मरियम और जनाब जहरा के मुआजने में फ़ारसी में कलाम कहा है। उस कलाम का एक शेर है अल्लामा इकबाल, अल्लामा इकबाल ने कहा कि मरियम अज एक नस्बत ईसा अजीज, अज से नस्बत हजरत जहरा अजीज। शेर है अल्लामा इकबाल का, जौनपुर में पढ़ना उशोरा का गढ़ है। मरियम अज एक नस्बत ईसा अजीज, अज से नस्बत हजरत जहरा अजीज। अल्लामा इकबाल ने कहा कि जनाब मरियम को एक कमाल हासिल है कि वो ईसा की माँ है, हजरत जहरा को तीन कमाल हासिल है कि मोहम्मद की बेटी है, अली की ज़ौजा है, हसनैन की माँ। माशाल्लाह आप बेदार हैं तो मेरी पूरी गुफ्तगू इंशाल्लाह मौजू पर होगी। केवल अल्लामा इकबाल ने कहा कि जनाब मरियम को एक कमाल हासिल कि ईसा की माँ, हजरत जहरा को तीन कमाल हासिल, मोहम्मद की बेटी, अली की ज़ौजा, हसनैन की माँ। मगर मैंने दस्ते अदब जोड़ कर कहा, ए अल्लामा इकबाल, ये आपकी मोहब्बत थी, ये आपकी अकीदत थी, आपने खराज अकीदत पेश किया। आपने कहा शान सैयदा यह है, तारुफ जनाब जहरा यह है कि मोहम्मद की बेटी है, अली की ज़ौजा है, हसनैन की माँ है। मगर मैंने कहा ए अल्लामा इकबाल, अगर ये शान सैयदा होती तो परवरदगार चादर के नीचे तारुफ यूं करवाता, ये मोहम्मद है, ये मोहम्मद की बेटी है, ये अली है, ये अली की ज़ौजा है, ये हसनैन है, ये हसनैन की माँ है। मगर परवरदगार ने तारुफ तो यूं करवाया, उन फातिमा को एक बार परवरदिगार ने तो तारुफ यूं करवाया, ये फातिमा है, फातिमा के बाबा है, ये फातिमा है, ये फातिमा के शौहर है, ये फातिमा है, ये फातिमा के बच्चे है। यानी पता चला कमाल ये नहीं है कि फातिमा किसकी है, कमाल ये है कि कौन कौन फातिमा। किसकी सरकार, कभी कभी जो हमारे समझने की डगर है वो उल्टी हो जाती है। हम हमेशा यही कहकर तारीफ करते हैं कि नबी की बेटी को फातिमा कहते हैं, अली की ज़ौजा को फातिमा कहते हैं। याद रखिएगा मोमिनीन शहर शिराज़ा हिंद, अकीदे से अकीदा मिले तो बोलिएगा इमामत या विलायत ने फातिमा को अजमत नहीं बख्शी, बल्कि फातिमा जिसे पाल देती है अल्लाह उसे जन्नत का सरदार बना देता है। सरकार सरकार हमारे पास तो हदीस कुदसी है, परवरदिगार ने कहा ए मोहम्मद, मैं कायनात को खल्क न करता अगर तुम्हें खल्क करने का इरादा न होता। ए मोहम्मद, मैं तुम्हें भी खल्क न करता अगर अली का इरादा ना होता, मैं तुम दोनों को ना खल्क करता अगर फातिमा। अगर फातिमा का इरादा ना होता
सरकार पता चला शहजादी सबब है। मेरे उस्ताद मोहतरम मौलाना आबिद साहब, मौलाना मरगूब साहब, तुलबा अजीज सब बैठे हुए हैं, सरकार मौलाना निसार साहब इसलाह फरमाइएगा, शहजादी सबब है। क्या है सबब? और उलमा से पूछिए, सबब को कभी मुसब्बत के आईने में नहीं देखा जाता। सबब को कभी मुसब्बत के आईने में नहीं देखा जाता, बल्कि मुसब्बत को सबब के आईने में देखा जाता है। फातिमा सबब है, मौलाना दलील क्या है? अगर फातिमा सबब ना होती तो नबी के आने पर फातिमा खड़ी होती, फातिमा के आने पर नबी। हैदर किबला, फातिमा सबब है। अगर फातिमा सबब ना होती तो फातिमा दरवाजे नबी पर सलाम करती, नबी दरवाजे जहरा पर सलाम ना करते। मगर सरकार, अफसोस की बात यह है कि शहजादी के कातिल का नाम दुनिया के सामने नहीं है। अच्छा ये बतलाइए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बुजुर्ग हैं या शहजादी? जाहिर सी बात है शहजादी मादरे गिरामी इमाम हुसैन की। फातिमा इस्मत व तहारत है, फातिमा वो हैं जिसके लिए रसूल अल्लाह ने तबलीग दीन इस्लाम रोके रखा जब तक फातिमा ना आ जाए। किबला मगर ये बतलाइए, ये है जौनपुर, मैं रहने वाला हूँ मछली गांव का। अगर मिसाल के तौर पर अंबेडकर नगर में गांव है मछली गांव मेरा वतन, मिसाल के तौर पर यहाँ एक वाकया हो जाए, एक हादसा हो जाए, एक कत्ल हो जाए, और शिराज हिंद जौनपुर में भी एक हादसा हो जाए, एक वाकया हो जाए, एक कत्ल हो जाए, तो ये बतलाइए कहाँ के जालिम का नाम पहले न्यूज़ चैनलों में आएगा, कहाँ का कातिल पहले पकड़ा जाएगा, न्यूज़ चैनलों में हेडलाइन बनेगा? कम मौलाना जौनपुर के का क्यों? का इसलिए कि जौनपुर शहर है। आपका गांव देहात है, गांव है, इसलिए वहां का कातिल बाद में सामने आएगा। आप बतलाइए शहजादी का वाकया कहाँ हुआ? मदीना सिटी शहर। इमाम हुसैन का वाकया कहाँ हुआ? करबला जंगल सहरा बियाबान आबादी से दूर। तो आखिर वजह क्या है कि जंगल के कातिल का नाम सामने आया, शहर के कातिल का नाम? सरकार होना तो यही चाहिए था कि शहर का कातिल पहले पकड़ा जाता, जंगल के कातिल का नाम बाद में सामने आता। मगर मेरे नौजवानों, हुकूमत और सियासत ने पैसे लेकर इतनी सियासत की कि इतना बड़ा वाकया कत्ले फातिमा का, शहादत फातिमा के बाद कातिल को रज़ी अल्लाह के शामियाने में छुपा दिया। किबला मासूम या मासूमा का कातिल लानतुल्लाह होता है, इसीलिए मैं कहता हूँ मोमिनीन शहर शिराज़ हिंद ये आज़ादारी का मरकज है। 13 जमादिल अव्वल से लेकर 3 जमादिल सानी तक
मुसलसल 20 दिन इतनी मजलिस करो, इतने जुलूस निकालो, घरों पर काले परचम निकाल लगाओ, जुलूस को सड़कों पर लेकर निकलो, इतने जुलूस निकाल दो कि दूसरी कौमें पूछने पर मजबूर हो जाए कि मुहर्रम से पहले कौन मुहर्रम आ गया। मुहर्रम से पहले कौन मुहर्रम आ गया। किबला अगर फजाइल में आंसू आ जाए तो समझ लीजिए शहजादी नबी अल्लाह आए हैं, पंजतने पाक आए, मजलिस कबूल हो गई है। किबला शहजादी की अजमत क्या है, शहजादी की फजी एक सलवात पढ़ी तो किबला मुसलसल 20 दिन कम से कम जितना हो सके उतनी मजलिस कीजिए, इतने जुलूस निकालिए। लोग पूछे किबला ये जौनपुर में मुहर्रम से पहले कौन मुहर्रम आ गया, तो कह देना मुहर्रम वो भी है, मुहर्रम ये भी है। तो फिर फर्क क्या है, का फर्क ये है, अब गौर से सुन लीजिएगा, इस्तकबाल कीजिएगा जुमले का फर्क क्या है, का फर्क ये है, जब हमने उस मुहर्रम में जुलूस उठाया तो हर कोई जुलूस में आ गया, कहने लगा हुसैन का कातिल लानती है, अब पक्के मुसलमान हो तो आओ जुलूस फातिमिया में। फातिमा का कातिल लानती है। किबला कुछ लोग ये कहते मौलाना इत्तेहाद को मद्देनजर रखते हुए कातिल का नाम ना लीजिए, हमले का ठीक, मगर इत्तेहाद का मतलब ये नहीं है कि झूठे को झूठा ना कहा जाए। जो रात को रात बोलता हूं, इत्तेहाद का मतलब ये नहीं है महबूब अगर चोर है तो शाह कहा जाए। अरे इत्तेहाद का मतलब ये नहीं है महबूब अगर लुटेरा है तो गनी कहा जाए। इत्तेहाद का मतलब ये नहीं है महबूब अगर झूठा है तो सिद्दीक के अकबर। इत्तेहाद तो उसी से होगा जो जालिम को जालिम बोलता हो, जो जुल्म के खिलाफ आवाज उठाता हो। किबला हमेशा जुल्म के खिलाफ बोलिएगा, इसलिए कि अगर जुल्म के खिलाफ बोलते हुए जबान कट भी गई तो दौर के मीसम बनोगे। हमेशा जुल्म के खिलाफ बोलिएगा। अच्छा अभी आपने देखा पाकिस्तान में कुछ दहशतगर्दों ने बड़ी बेदर्दी के साथ मजदूरों को कत्ल कर दिया, खुदा उन जालिमों को वासले जहन्नम करे। अच्छा सरकार ये सोचते हैं कि शिया फिरका जो है ये माइनॉरिटीज में आता है, अकलियत में आता है, कम में आता है, थोड़े से लोग हैं, मार मार के खत्म कर दो, शियत का नाम और निशान मिटा दो। मगर इन ना समझों को कौन समझाए, अगर हम मारने से खत्म हो जाते तो करबला में मिट गए होते। तो किबला करबला इसलिए कि करबला में तो सिर्फ 72 थे, सिर्फ 72, और उधर लाखों की फौज, लाखों का मजमा। किबला शिराज हिंद ईमान से बतलाइएगा, अभी इलेक्शन के दौर में रैलियों में अपने थोड़े से लोग को मजमे में लेकर चले जाइएगा, थोड़े से लोग भीड़ में गायब हो जाते हैं। अगर जौनपुर पहुंच गया तो इस्तकबाल होना चाहिए। किबला फिर से दोहराऊं, थोड़े से लोग, कम लोग,
मजमे में भीड़ में गुम हो जाते हैं। हमारे सामने करबला है जहां 72 ने लाखों को गुम कर दिया। जहाँ मेरे पास वक्त नहीं है, वक्त नहीं है किबला, जहाँ 72 ने लाखों को गुम कर दिया। आज ये जो मजारिस फातिमिया, अय्याम फातिमिया, पूरे हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया में इतनी शान और शौकत के साथ मनाई जा रही है। इसमें बहुत बड़ी मेहनत, बहुत बड़ी काविश शेख आयतुल्लाह उज़्मा शेख वहीद खुरासानी हफ़िज़हुल्लाह की शामिल है। वहीद खुरासानी के बला, वहीद खुरासानी साहब ने कहा, वहीद खुरासानी साहब ने कि शहजादी के मसले में गूंगे न बनना। खुरासानी साहब ने कहा शहजादी के मसले में गूंगे न बनना, जैसे ही हक के खिलाफ आवाज उठे उसे वही दबा देना। शहजादी के मसले में कूंगे न बनना, यानी किबला पता चला हक गोई में गूंगे पन का इलाज है कलाम जहरा। अगर जहरा न बोलती तो हक हमेशा के लिए गूंगा रह जाता। शहजादी की अजमत क्या है, शहजादी की फजीलत, जिस दरवाजे पर नबी सलाम किया करते थे उसी दरवाजे पर लोग आग और लकड़ियां लेकर जमा हो गए। आज़ादारों, ये किसी शायरा का शेर नहीं है, ये उम्मत की सिद्दीका का मरसिया है। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। नए आज़ादारों, घुट घुट के न रोया करो, आज रोज़े शहादत है, आज न रो सके तो क़यामत तक न रो पाओगे। अरे आज़ादारों, पूछने वाले ने मेरे छठे इमाम से सवाल कर लिया, ए मेरे मौला, ए मेरे आका, आप पर सबसे बड़ा जुल्म कौन सा जुल्म हुआ? बड़ी मुसीबत ढाई गई, बड़े जुल्म ढाए गए, ए मौला सबसे बड़ा जुल्म कौन सा जुल्म है? मेरे इमाम ने कहा सुनो, अरे पहला तो ज़हरा का दरबार में जाना, सानी ज़हरा का बाजार में जाना। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। अगर करबला में खैमे जलाए गए तो मदीने में दरवाजा जलाया गया, अगर करबला में घोड़ों की टापों से लाशें पामाल किए गए तो मदीने में जलता हुआ दरवाजा गिराया गया, अगर करबला में 6 माह के अली असगर शहीद किया गया तो मदीने में मोहसिन को शहीद किया गया। अरे
मजमा है ना, तसव्वुर करेंगे जीना रहेगा, जीना खलेगा। मेरी माए बहने ईमान से बतलाना, मैंने सुना है अगर बच्चा माँ के बतन में मर जाए तो माँ तड़प जाती है। अगर बेटा माँ के बदन में मर जाए तो माँ बेकरार हो जाती है। अरे आजादारो, बच्चा अपनी मौत मर जाए तो माँ तड़प जाती है। हाय फातिमा, जिनके ऊपर जालिमों ने जलता हुआ दरवाजा इतनी जोर से धक्का मारा, फातिमा करो दीवार के दरमियान कर देता। लीजिए आजादारो, शहजादी अबुल हसन के हाथ को पकड़ती है, वसीयत करना शुरू करती है। यारी गसिल लैला, यारी तफिल लैला, यारी कफिल लैला, यारी मुझे रात में गुस्ल देना। आजादारो, मैं सोचा करता था शहजादी ने क्यों कहा अली मुझे रात में गुस्ल दीजिएगा। उस वक्त चला जब जनाबे अमीर गुस्ल देते देते चीख कर रोए, हाय फातिमा, अरे फातिमा जानती थी तुम्हारी रात की तारीकी में मेरे जख्म नहीं देख सकता अगर दिन के उजाला। दो मिनट अदादारो, दो मिनट की रहमतों को तमाम करता हूँ। नहीं अदादारो, यही कहीं नबी अल्लाह आए हुए है, नबी को नबी की बेटी का पुरसा देना, जो जिंदा रहा वो अगले बरस देगा। अरे अदादारो, दिल खोल के मातम करना, इसलिए कि रोने और रुलाने के दिन है, मातम करने के दिन है, पुरसा देने के दिन है। अदादारो, शहजादी वसीयत कर रही है, अबुल हसन के हाथ को पकड़कर शहजादी वसीयत कर रही है। अजादारो, साहिब औलाद का मजमा है, ईमान से बतलाइए, इसी जौनपुर में अगर कोई इंतकाल हो जाता है तो मस्जिद इमाम बारगाह से ऐलान किया जाता है, फला मोमिना का इंतकाल हो गया है, कसीर तादाद में शिरकत अभी शब में ताबूत जनाब जहरा बरामद होगा, एहतराम से बोसा लेना, इसलिए कि फातिमा की पसलियां टूटी है। अरे अजादारो, कयामत हो गई, छोटे छोटे बच्चे कहीं इमाम हसनैन कहीं जनाब ज़ैनब दीवारों को पकड़ कर गिरिया कर रहे हैं। हाय अम्मा, हाय अम्मा, हाय अम्मा। अरे अजादारो, साहिबे औलाद का मजमा है, ईमान से बताना, अगर घर में छोटे छोटे बच्चे हो, बाप मर जाए तो माँ पाल लिया करती है। खुदा न करे किसी घर में बच्चे छोटे हो, माँ मर मुमिन ने करा।